हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करिए माय यूट्यूब चैनल श्योर एंड क्योर को और दबाइए इस घंटे को जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको आज बहुत ही अद्भुत उपचार दे रहा हूँ। ये उपचार उन लोगों के लिए है जिनके बलगम बहुत ज़्यादा बनता हो, खून बनना बंद हो गया हो, खून बलगम के रास्ते से बाहर निकल जाता है, जिनका शरीर पीला पड़ गया हो, मरीज अशक्त पड़ गया हो, यहाँ तक कि उसने चारपाई पकड़ ली हो। दोस्तों, मेरा ये अद्भुत योग है जो मैंने कई लोगों पर आजमाया है। इसका प्रभाव आपको 10-15 दिन के करने से ही आपको दिखाई पड़ेगा। खर्चा बहुत मामूली है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, मैं आपको उपचार बताने से पहले एक निवेदन करना चाहता हूँ। दोस्तों, मैं कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो मैं उस पर लोगों की अनुभूतियाँ, अपने प्रयोग अवश्य करता हूँ, क्योंकि आज का समय जो आप हमें देते हैं, आपका समय बहुत बहुमूल्य होता है। इसलिए मेरा ये प्रयास रहता है कि आपका समय जाया न जाए। मेरा ये प्रयोग आप उन लोगों को ज़रूर शेयर करें जिन्होंने चारपाई पकड़ ली हो, जिन्होंने बहुत सारे उपचार कर लिए हों और उनका कोई निदान न हो। तो मेरा ये ज़रूर आपसे कहना है कि इस मेरे वीडियो को ज़रूर शेयर करना। आपको बहुत दुआएं मिलेंगी और आप इसका अद्भुत लाभ उठाएंगे। आपका कोई मित्र, कोई रिश्तेदार अगर बहुत ही कमज़ोर हो गया हो तो आप उसको ये हमारा वीडियो शेयर अवश्य करें। अब मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ कि मेरा वीडियो मैं जो बनाता हूँ, उसमें जो उपचार बताता हूँ, जितना समय बताता हूँ, उसमें मैं कोई बड़ा चढ़ाकर पेश नहीं करता हूँ। अगर किसी भी उपचार में 3 दिन लगते हैं तो मैं 3 दिन का ही बताता हूँ। अगर किसी में 8 दिन लगते हैं तो मैं 8 दिन का ही समय बताता हूँ। मैं अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए कभी भी ये नहीं कहता हूँ कि ये प्रयोग आपको 24 घंटे में लाभ होगा। हाँ, अगर कोई प्रयोग 24 घंटे में लाभ होगा तो आपको मैं 24 घंटे ही बताऊंगा। इसलिए आप मेरे वीडियो को पूरा अवश्य देखें और अवश्य ही लाभ उठाएं। अब मैं आपको उपचार बता रहा हूँ। उपचार क्या है दोस्तों? नीली कटैया, जिसे फल कटैया भी कहते हैं, कंठकारी भी कहते हैं। इसमें नीले फूल आते हैं और उसका पराग जो होता है वो पीले रंग का होता है। ये बड़ी अद्भुत औषधि है। दोस्तों, आपको इसको पंचांग को लेना है। पंचांग में क्या होता है? जड़, तना, फल, फूल, पत्ती। पंचांग में अगर आपको ये चीज़ें नहीं मिलती हैं तो जो भी मिले उसको ले लीजिएगा, वो भी पंचांग के अंतर्गत ही माना जाता है। दूसरा आपको क्या लेना है? मैं आपको पहले 1 दिन की मात्रा बता रहा हूँ। इसकी मात्रा लगभग 150 ग्राम ले आएँ। मैं इसमें कांटे होते हैं, इसको काटने का तरीका ही बताता हूँ। आप एक घर से प्लास ले लें, एक कैंची ले लें, प्लास से उस शाखाओं को पकड़ लें, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है इसमें कांटे होते हैं, तो सावधानी से इसको लेना होता है, वरना आपके कांटे भी लग सकते हैं। ये इस समय मौसम इसका है, आपको मिल जाएगी। आप ढूंढेंगे तो आपको मिल भी जाएगी, सस्ता से मिल जाएगी। ये अधिकांशतः भट्टों के किनारे, पथरीली जगहों पर मिलती है। इसकी 1 दिन की मात्रा आपको लगभग 150 ग्राम लेनी है। इस समय आप ले आएँ और इसको आप रख लें तो 2-3 दिन तक खराब नहीं होती है। और 150 ग्राम की मात्रा 1 दिन की लें। उसके बाद आपको 2 ग्राम सूंठ की मात्रा लेना है, 2 ग्राम छोटी पीपल लेनी है, 5 काली मिर्च और थोड़ी सी भूसी, जो आप घर में आटा छानते हैं उसकी भूसी जो बचती है, थोड़ी सी मात्रा लगभग 2 चम्मच भूसी की लेनी है। तो मैंने आपको सामग्री आप पुनः नोट कर लें। 150 ग्राम छोटी कटैया का जो पंचांग उसको लेना है, 2 ग्राम सूंठ लेनी है, 2 ग्राम छोटी पीपल लेनी है, 5 काली मिर्च और 1 से 2 चम्मच तक गेहूं की
भूसी यानी कि आटे का छानन लेना है। दोस्तों, इसको लगभग आप आधा लीटर पानी में उबलने दें और जब चौथाई पानी रह जाए तो इसका इस्तेमाल आप खाली पेट करें। आप देखेंगे कि 10 से 15 दिन में जो मरीज बरसों से चारपाई पे पड़ा हुआ था, जिसके बलगम बहुत बनता हो, जिसका शरीर पीला पड़ गया हो, उसमें एक अजीब सी ऊर्जा का संचार होगा। आप देखेंगे कि वो उसमें उस मरीज को अद्भुत लाभ होगा और धीरे धीरे उसका बलगम बनना बंद हो जाएगा, रक्त का संचार होने लगेगा और मरीज दौड़ने लगेगा। ये प्रयोग आप 10 से 15 दिन तक करें। एक बार करने के बाद अगर फ़ायदा थोड़ी बहुत कमी रह गई हो तो 2-4 दिन रुकने के बाद इसको पुनः आप कर सकते हैं। हमारा मानना है कि 2 या 3 बार आप ऐसा प्रयोग करेंगे तो आपको 100% फ़ायदा होगा। आप इस प्रयोग को अवश्य करें और हमारे वीडियो को शेयर अवश्य करें। मैं आपसे पुनः निवेदन करूंगा कि मेरे चैनल पे अभी आप अगर नए आए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल बटन दबाएं, बेल आइकॉन को दबाएं दोस्तों, जिससे आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों, लाइक अवश्य कर दिया करें। अगर आपको लाइक नहीं हो रहा हो, आपको नहीं लाइक लग रहा हो तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में जाके अपना फीडबैक अवश्य दें। ये मेरी अपेक्षा रहती है। इससे मेरा हौसला अफजाई होता है कि कोई भी बात, किसी बात में कोई कमी रह गई हो